और अगली बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं नीट री एग्जाम के हवाले से। बड़ी खबर आपको बता चले, नीट री एग्जाम के लिए आज मेगा मॉक ड्रिल होने वाली है। एनटीए की मुल्क भर में मेगा मॉक ड्रिल 5,500 से ज्यादा एग्जाम सेंटर्स हाई सिक्योरिटी जोन में तब्दील कर दिए गए हैं। करीब 2.5 लाख पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। तो नीट एग्जाम को लेकर आज मेगा मॉक ड्रिल होने वाली है। एनटीए की तरफ से अब कोई भी चूक ना हो जाए, इसको लेकर पुख्ता तैयारी की जा रही है। और बताते चले, कई सेंटर्स को हाई अलर्ट पर रखा गया है।